तो friends सिधार शुकला ने कुछ दिर पहले अपनी mother को wish किया है happy mothers day जी हाँ अपनी माँ को उन्होंने wish किया है बहुत ही प्यार से और social media पर आकर obviously सामने से तो किया ही होगा लेकिन social media पर भी किया है बहुत ही प्यारे words के साथ जो की हम आपको आगे बताएंगे और उसके अलावा दोनों की बहुत ही प्यारी पिक्चर साथ में दिखाई दी है जिसमें दोनों साथ में एक दूसरे की तरफ देखते हुए हाथों में कप लिये हुए बहराल ये तो आप जानते ही होंगे कि सिधार शुकला अपनी मां से कितना जादा क्लोज है और कितना जादा प्यार करते है क्योंकि सिधार शुकला बिग बॉस में भी अपनी मां को याद करते हुए नजर आए वहीं जब उन्होंने अपनी मां का लैटर देखा तो उनकी आखों में आसू ही आ गए और बिग बॉस हाउस में पहली बार वो मंजर देखा गया जब सिधार शुकला की आखों में आसू क्योंकि जनरली सिधार शुकला इतने जादा स्ट्रॉंग है कि वो कभी अपनी आखों में आसू लेकर नहीं आते कभी भी कमजोर नहीं बढ़ते लेकिन जब उनकी मां का लैटर आया तब उनकी आखों में आसू भी आये और वो काफी जादा इमोशनल भी हुए भावग भी ह वहीं सिधार शुकला अपनी मा रीता शुकला के बारे में बात करते हुए ये भी कहते हैं कि मेरी मा ने मुझे बनाने के लिए बहुत जादा हाड़ वक किया है बहुत जादा मेहनत की है मुझे बनाने के पीछे मेरी मा का काफी strongly support रहा है और काफी जादा हाथ रहा है तो इस तरह से अपनी मा को बहुत जादा प्यार करते हैं खैर उनकी लाइफ में जो भी लेडी हैं हमने देखा है वैसे तो कि सिधार शुकला सभी को काफी जादा रिस्पेक्ट देते हैं चाहे वो शेहनाज हो चाहे वो उनकी बहन हो चाहे वो उनकी मा हो तो उनकी लाइफ में जो भी special lady हैं सिदार्थ उने देते हैं काफी जादा respect काफी जादा सम्मान तो वहीं आज है उनकी मा का दिन तो वो कैसे पीछे रहते तो उन्होंने social media पर फट से एक picture पोस्ट की उस पर प्यार असा caption लिखा I love you ma always love you happy mother's day इस तरी का caption लिखा तो ये ती मेरी आज की खबर आप लोगों के लिए I hope आपको पसंद आई होगी पसंद आई हो तो मेरे चंद को जल्दी से कीजिए subscribe वीडियो को कीजिए like आगे भी ऐसी news को देखने के लिए comment और हमें comment करके बताईए क्या आपने अपनी mother को wish कर दिया है और अगर wish किया तो वो क्या special तरीका था हमें जानकर क काफी अच्छा लगेगा तल्दन बाबा आ लव यू अल